Hello students, welcome to my class. So in the previous class I already discussed what is electrode potential. Now in today's class I will discuss about cell potential. So what is cell potential? It is also known as EMF of the cell, EMF, electromotive force, or it is small EMF is also written, EMF of the cell. What is cell potential or EMF of the cell? So we know that in an electrochemical cell, two electrodes are present. So ek electrochemical cell mein do electrode hota hai. That means two half cells. This is oxidation half cell, that is reduction half cell. So an electrochemical cell is made up of two electrodes, that is two half cells. So one of the half cell must have higher electrode potential. Higher electrode potential means higher tendency to lose electrons than the other electrode. So yahan pe dono electrode mein se ek electrode ka tendency hai electron lose karna. एक्चुअली दोनों इलेक्ट्रोड का ही टेंडेंसी होता है इलेक्ट्रॉन लूज करना. बट इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जिसका ज्यादा है, जिस इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यू ज्यादा होता है उसी इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रॉन लॉस करता है और दूसरा इलेक्ट्रोड को इलेक्ट्रॉन को गेन करना पड़ता है. दैट मीन्स ये दोनों हाफ सेल में से वन ऑफ द हाफ सेल मस्ट हैव हायर इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, दैट मीन्स हायर टेंडेंसी to lose electron than the other means other electron. So due to this potential difference, electrons flows from one electrode to the another electrode. So for example, so this electrode has electrode potential value, say E naught value, say its value is 100 volt. And this electrode has electrode potential value, say 40 volt. So electrode potential value is greater. So this electrode has the tendency to lose electron. Okay. Abhi difference kitna hai? So difference is 60 volt. 60 volt ka difference. So due to this difference of electrode potential, electron flows from one electrode to the another electrode. Now what is cell potential? So the difference of electrode potential between the two half cells in an electrochemical cell is called cell potential or cell voltage. So what is cell potential? The difference of electrode potentials between the two half cells in an electrochemical cell is called cell potential or cell voltage. This is also called electromotive force or EMF of the cell if no current is flows from the cell. Agar cell se koi current flow nahi kiya, then it is called EMF of the cell. But agar current flow ho gaya, then it is called only cell potential or cell voltage. Samajh mein aaya? To an electrochemical cell is made up of two electrodes, that means two half cells. One of the half cell must have higher electrode potential, that means higher tendency to lose electron than the other electrode. So due to this potential difference, electron flows from one electrode to the another electrode. That means higher potential, higher electrode potential to the lower electrode potential. So cell potential may be defined as the, iska definition kya hai? The difference between the electrode potentials of the two half cells in an electrochemical cell is called cell potential or cell voltage. It is also called electromotive force of the cell or EMF of the cell if no current flows from the cell or flows from the circuit. Take it. Now take example, say for Daniell cell,
लास्ट क्लास में डिस्कस किया था व्हाट इज डेनियल सेल. तो फॉर डेनियल सेल द ईएमएफ वैल्यू इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स और यू कैन राइट सेल पोटेंशियल ईएमएफ ऑफ द सेल इज 1.1 वोल्ट. तो डेनियल सेल का ईएमएफ वैल्यू और सेल पोटेंशियल वैल्यू इज 1.1 वोल्ट. इन डेनियल सेल जिंक एक्ट एज एनोड एंड कॉपर एक्ट एज कैथोड. ठीक है. नाउ हाउ कैन यू मेजर सेल पोटेंशियल. तो मेजरमेंट ऑफ सेल पोटेंशियल. Or you can write electrode potential. So measurement of cell potential or electrode potential. अभी देखो, there are two conditions. Number one, if we consider ऑक्सीडेशन पोटेंशियल. तो इन टर्म्स ऑफ ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ई सेल दैट मीन्स इलेक्ट्रोड पोटेंशियल और सेल पोटेंशियल ऑफ द सेल इज इक्वल्स टू ई एनोड. तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ द एनोड माइनस इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ द कैथोड. That is in terms of oxidation potential. And if we measure under standard condition, the standard condition is electrolyte concentration. Concentration of the electrolyte is 1 molar and temperature is maintained 298 Kelvin. That is the standard condition. In standard condition, we can write E0 cell is equals to E0 anode minus E0 cathode. Okay, that is under standard condition. And second, in terms of रिडक्शन पोटेंशियल. तो इन टर्म्स ऑफ रिडक्शन पोटेंशियल ई सेल दिस इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ द होल सेल इज इक्वल्स टू इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ द कैथोड माइनस इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ द एनोड. एनोड एंड कैथोड दिस आर टू हाफ सेल्स. तो टोटल सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल और सेल पोटेंशियल इज कैलकुलेटेड एज ई सेल इक्वल्स टू ई कैथोड माइनस ई एनोड. एंड अंडर स्टैंडर्ड कंडीशन यू कैन राइट ई नॉट सेल इक्वल्स टू ई नॉट कैथोड माइनस ई नॉट एनोड. तो सिंस वी आर स्टडिंग अबाउट इलेक्ट्रोकेमिकल सेल सो वी यूज दिस फॉर्मूला इन टर्म्स ऑफ रिडक्शन पोटेंशियल. एंड इन टर्म्स ऑफ रिडक्शन पोटेंशियल ई नॉट सेल इक्वल्स टू ई नॉट कैथोड माइनस ई नॉट एनोड. कैथोड का वैल्यू याद रखना इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ वन हाफ सेल जिसका कैथोड होगा कैथोड का वैल्यू ज्यादा होता है. एनोड से कैथोड का वैल्यू ज्यादा होता है ये याद रखना है. तो ई नॉट सेल इज इक्वल्स टू ई नॉट कैथोड माइनस ई नॉट एनोड. तो वी विल फॉलो दिस फॉर्मूला. अभी इस फॉर्मूला के ऊपर इलेक्ट्रोड पोटेंशियल डिटरमाइन करना है तो कुछ क्वेश्चन देखते क्वेश्चन depict the electrochemical cell and calculate E naught for each cell. अभी मैं दो सेल दूंगा तुम्हें. पहले डेपिक द इलेक्ट्रोकेमिकल सेल सेल रिप्रेजेंटेशन लिखना है और उसके बाद ई नॉट वैल्यू कैलकुलेट करना है. ई नॉट मीन स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल और स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल. फर्स्ट क्वेश्चन ट्वाइस Ag पॉजिटिव प्लस कैडमियम एरो ट्वाइस Ag प्लस कैडमियम
dipositive. Number two, chlorine gas pass twice I negative, twice Cl pass iodine solid. We are given, क्या-क्या given है? Inert value Ag positive Ag. तो silver electrode का electrode potential is 0.8 volt. Inert for cadmium dipositive cadmium. तो cadmium electrode का electrode potential value minus 0.4 volt. And inert value for Cl negative Cl2 is 1.36 volt and electrode potential of iodine electrode is equals to 0.54 volt. So these informations are given. You have to depict the electrochemical cell, that means write the cell representation and calculate E naught for each cell. So your answer number one. So first, in this equation the electrode potential values are given. Silver electrode ke liye electrode potential value 0.84 और कैडमियम इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यू माइनस 0.4 वोल्ट. तो किसका ज्यादा है? सिल्वर का ज्यादा है, माइनस 0.4 एंड इट इज 0.8. तो सिल्वर ज्यादा है, तो सिल्वर क्या होगा? कैथोड. और कैडमियम हो जाएगा एनोड. और सेल रिप्रेजेंटेशन में एनोड को पहले लिखा जाता है, उसके बाद में कैथोड लिखा जाता है. लास्ट क्लास में डिस्कस किया था. तो द सेल इज रिप्रेजेंटेड एज, द सेल इज represented as, तो फर्स्ट सेल कैसे रिप्रेजेंट करोगे? एनोड को पहले. तो एनोड कौन है? कैडमियम. तो कैडमियम सीडी. तो कैडमियम इज कन्वर्टेड टू कैडमियम डाइपॉजिटिव. उसके बाद सॉल्ट ब्रिज. अभी कैथोड को लिखते हैं. तो कैथोड इज एजी पॉजिटिव. तो एजी पॉजिटिव इज कन्वर्टेड टू एजी सॉलिड. हो गया सेल रिप्रेजेंटेशन, डिपिक्ट द इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, फर्स्ट पार्ट हो गया. एंड कैलकुलेट इन ई नॉट, एंड कैलकुलेट ई नॉट फॉर ईच सेल. इस सेल का ई नॉट वैल्यू. तो देयरफॉर ई नॉट सेल इज इक्वल्स टू, हमें फॉर्मूला है ई नॉट कैथोड. तो कैथोड कौन है? एक बार लिख लेता हूं, ई नॉट कैथोड माइनस ई नॉट एनोड. तो फर्स्ट पार्ट इज एनोड, सेकंड पार्ट इज कैथोड. तो सिल्वर इलेक्ट्रोड इज कैथोड. तो ई नॉट सिल्वर इलेक्ट्रोड एजी पॉजिटिव एजी माइनस ई नॉट एनोड इज कैडमियम इलेक्ट्रोड. तो कैडमियम डाइपॉजिटिव कैडमियम. अभी वैल्यू बिठाना. तो सिल्वर इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यू 0.8 वोल्ट. तो 0.8 वोल्ट माइनस कैडमियम इलेक्ट्रोड का वैल्यू माइनस ऑफ 0.4 वोल्ट. तो ये माइनस माइनस हो गया प्लस. तो 0.8 एंड 0.4 तो 1.2 volt. So this is your answer. अब इस सेकंड वाला नंबर टू सेम प्रोसेस में कर सकते हो. ये तो क्लियर हो गया. अभी चलो नंबर टू देखते हैं. तो नंबर टू में देखो, इक्वेशन में गैसियस स्टेट इन्वॉल्व है.
यहाँ पे कुछ नहीं लिखा, मतलब एज पॉजिटिव एक्वास सॉल्यूशन पकड़ लेंगे, कैडमियम सॉलिड, एज सॉलिड, कैडमियम डाइपॉजिटिव, एक्वास सॉल्यूशन, मतलब लिक्विड स्टेट एंड सॉलिड स्टेट। बट ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ गैसियस स्टेट, तो गैसियस स्टेट होने से प्लैटिनम इलेक्ट्रोड इज रिक्वायर्ड, अब इलेक्ट्रोड लिखना पड़ेगा। एक्वास सॉल्यूशन होने से नहीं चाहिए, नॉर्मली लिख सकते हो। तो अभी गैसियस स्टेट है इसलिए प्लैटिनम इलेक्ट्रोड को दिखाना पड़ेगा, प्लैटिनम इलेक्ट्रोड यूज हुआ है। तो नंबर टू का आंसर, तो नंबर टू के लिए द सेल इज रिप्रेजेंटेड एज, सो प्लैटिनम इलेक्ट्रोड इज यूज्ड, प्लैटिनम पे लिखना है प्लैटिनम कॉमा, प्लस प्लैटिनम इलेक्ट्रोड इज यूज्ड। अभी देखो क्लोरीन एंड आयोडीन है, क्लोरीन एंड आयोडीन, तो वैल्यू देख लो पहले, तो क्लोराइड, तो क्लोरीन इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल 1.364 एंड आयोडीन इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल 0.544, तो किसका वैल्यू ज़्यादा है, क्लोरीन का ज़्यादा है, तो क्लोरीन ज़्यादा है दैट मीन्स क्लोरीन इज कैथोड, एंड आयोडीन इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यू कम है दैट मीन्स इट इज एनोड, तो एनोड को पहले लिखा जाता है, तो फर्स्ट पर एनोड, तो एनोड होगा आयोडीन, तो I2 is converted to, or you can directly write iodine solid. Iodine is solid. So iodine solid is converted to I negative. Balance दिखाने का जरूरत नहीं। Salt bridge now Cl negative. This is cathode. Cl negative is converted to chlorine gas. So this is the cell representation. We have a platinum likha, that means platinum electrode is used. Okay? Now E naught cell nikamna hai. E naught cell, electrode potential of the cell or cell potential or EMF of the cell. So E naught cell is equals to E naught cathode minus E naught anode. तो E नॉट कैथोड, कैथोड कौन सा है, क्लोराइड इलेक्ट्रोड, तो Cl नेगेटिव Cl2 माइनस E नॉट एनोड इज आयोडीन इलेक्ट्रोड, I नेगेटिव I2, तो क्लोरीन इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यू 1.36 वोल्ट माइनस आयोडीन इलेक्ट्रोड के इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यू 0.54 वोल्ट, माइनस करो 6 से 4 की वजह से 2, 13 से 5 8 0, तो 0.82 वोल्ट, दिस इज योर आंसर। समझ में आया, सम अदर क्वेश्चंस, question a cell is set up between copper and silver electrode, as copper solid, copper dipositive aqueous salt bridge, Ag positive aqueous, Ag solid. If it's two half cells, work, if it's two half cells, works under standard conditions, then calculate the EMF
of the cell given P naught copper dipositive copper is equals to 0.34 volt and electrode potential of Ag positive Ag is equals to 0.80 volt. So these are given. So a cell, ek cell set kiya gaya copper and silver electrode ke liye. So in a electrochemical cell, two electrode. One is copper electrode, another is silver electrode. So here cell representation is given. So cell representation hone se first part is anode, second part is cathode. तो एनोड इज कॉपर इलेक्ट्रोड कैथोड इज सिल्वर इलेक्ट्रोड और तो वैल्यू से भी पता चल जाएगा कॉपर इलेक्ट्रोड का वैल्यू 0.34 वोल्ट और सिल्वर इलेक्ट्रोड का वैल्यू 0.80 वोल्ट किसका ज्यादा है सिल्वर का ज्यादा है तो सिल्वर इज कैथोड और कॉपर इज एनोड इफ इट्स टू हाफ सेल्स वर्क्स अंडर स्टैंडर्ड कंडीशन तो ऑलरेडी यहां पे E नॉट वैल्यू गिवन दैट मींस स्टैंडर्ड वैल्यूज आर गिवन दैट मींस टू सेल्स वर्क्स अंडर स्टैंडर्ड कंडीशंस देन कैलकुलेट द ईएमएफ ऑफ द सेल तो पता है तुम्हें फॉर्मूला सही फॉर्मूला आंसर द सेल रिएक्शन बोल तो ये नहीं लिखने से भी होगा फिर भी मैं लिखता हूं द सेल रिएक्शन इज तो इस सेल के लिए सेल रिएक्शन क्या होगा तो कॉपर सॉलिड प्लस एजी पॉजिटिव तो यहां पे कॉपर से कॉपर डाई पॉजिटिव हुआ मतलब दो इलेक्ट्रॉन लॉस हुआ और एजी पॉजिटिव से एजी हुआ तो एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट हुआ तो इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई करना होगा तो ट्वाइस एजी पॉजिटिव एक्वास क्योंकि इलेक्ट्रॉन को इक्वलाइज करने के लिए एरो कॉपर डाइपॉजिटिव एक्वास प्लस ट्वाइस एजी सॉलिड तो दिस इज द सेल रिएक्शन ऑल्दो ये नहीं लिखने से भी होगा अभी तुम्हें कैलकुलेट करना है ईएमएफ ऑफ द सेल तो देयरफॉर ई नॉट सेल दैट मींस ईएमएफ ऑफ द सेल और इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ द सेल और इट इज आल्सो नोन एज सेल पोटेंशियल तो ई नॉट सेल इज इक्वल्स टू ई नॉट कैथोड माइनस ई नॉट एनोड तो यहां पे कैथोड कौन सा है सिल्वर इलेक्ट्रोड तो एजी पॉजिटिव एजी माइनस ई नॉट एनोड है कॉपर इलेक्ट्रोड तो कॉपर डाइपॉजिटिव कॉपर तो सिल्वर इलेक्ट्रोड का वैल्यू है 0.80 वोल्ट माइनस कॉपर इलेक्ट्रोड का वैल्यू 0.34 वोल्ट तो 10 से 4 जाने से 6 यह गया 7 7 से 3 जाने से 4 तो 0.46 वोल्ट तो दिस इज योर आंसर नेक्स्ट क्वेश्चन द स्टैंडर्ड ईएमएफ ऑफ द सेल सेल निकेल इज कन्वर्टेड टू निकेल डाइपॉजिटिव सॉल्ट ब्रिज कॉपर डाइपॉजिटिव इज कन्वर्टेड टू कॉपर इज 0.59 वोल्ट तो एक सेल दिस इज द सेल इस सेल का स्टैंडर्ड ईएमएफ वैल्यू दैट मींस ई नॉट सेल वैल्यू इज 0.59 वोल्ट The standard electrode potential the standard electrode potential of copper electrode is 0.34 volt
find the standard electrode potential of nickel electrode. This is your question. तो स्टैंडर्ड ईएमएफ वैल्यू एक कंप्लीट सेल का गिवन है एंड स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ कॉपर इलेक्ट्रोड इज ऑल्सो गिवन. यू हैव टू फाइंड आउट द इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ निकल इलेक्ट्रोड. तो आंसर तो वी नो ई नॉट सेल इज इक्वल्स टू E naught cathode minus E naught anode. तो ये जो cell given है, cell representation is given. तो first part is anode, second part is cathode. That means copper electrode is cathode. तो E naught cathode is copper electrode. That means copper dipositive copper minus तो anode nickel electrode. निकल डाइपोजिटिव निकल दैट इज एल. क्वेश्चन में गिवन है द स्टैंडर्ड ईएमएफ ऑफ द सेल. टोटल सेल का ईएमएफ वैल्यू इज गिवन 0.59 वोल्ट. तो टोटल वैल्यू इज 0.59 वोल्ट इज इक्वल्स टू इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ कॉपर इलेक्ट्रोड. कॉपर इलेक्ट्रोड का भी वैल्यू गिवन है 0.34 वोल्ट माइनस हमें कैलकुलेट करना है निकेल इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल. सो दिस इज इक्वल्स टू तो ये वाला पार्ट इस साइड में आ गया. तो ई नॉट निकेल डाइपोजिटिव निकेल इज इक्वल्स टू 0.34 वोल्ट माइनस ये माइनस इस साइड में आया प्लस जैसे प्लस पार्ट इस साइड में जाना से माइनस 0.59 वोल्ट. तो 0.34 और माइनस 0.59 तो माइनस वाला पार्ट ज्यादा है. तो माइनस 9 से 4 जाने से 5 से 3 2 तो माइनस 0.25 वोल्ट. तो निकल इलेक्ट्रोड का वैल्यू माइनस 0.25. तो देखो कॉपर इलेक्ट्रोड का वैल्यू है 0.34 कॉपर इलेक्ट्रोड माइनस निकल इलेक्ट्रोड का है माइनस 0.25. तो माइनस माइनस में हो गया प्लस. ठीक है माइनस माइनस हो गया प्लस. तो ये कैंसिल हो गया माइनस माइनस प्लस हो गया 4 + 5 = 9 3 + 2 = 5 तो 0.59 टोटल इलेक्ट्रोड इनोड सर्कल डिस्क्राइब. तो निकल इलेक्ट्रोड का वैल्यू मिला माइनस 0.25. तो अभी तो कर सकते हो क्वेश्चन कैलकुलेट द ईएमएफ ऑफ द सेल कंटेनिंग कैलकुलेट द ईएमएफ ऑफ द सेल कंटेनिंग क्रोमियम एंड कैडमियम इलेक्ट्रोड. क्रोमियम इलेक्ट्रोड एंड कैडमियम इलेक्ट्रोड गिवन ई नॉट क्रोमियम इलेक्ट्रोड सी आर ट्राई पॉजिटिव क्रोमियम इज इक्वल्स टू माइनस 0.74 वोल्ट एंड ई नॉट वैल्यू ऑफ कैडमियम इलेक्ट्रोड कैडमियम डाइपॉजिटिव कैडमियम is equals to minus 0.4 volt. बस हो गया complete. तो calculate the EMF of the cell. तो अभी EMF E naught cell calculate करना है chromium and cadmium electrode.
तो आंसर, तो यहां पे वैल्यू देखो, क्रोमियम इलेक्ट्रोड माइनस 0.744, कैडमियम इलेक्ट्रोड इज माइनस 0.404, तो किसका वैल्यू ज्यादा है? वैल्यू नेगेटिव में है, तो इसका नेगेटिव वैल्यू ज्यादा है, इसका नेगेटिव वैल्यू कम है, तो ये जो वैल्यू है दिस इज लार्ज वैल्यू, दैट मींस कैडमियम इलेक्ट्रोड इज कैथोड एंड क्रोमियम इलेक्ट्रोड इज एनोड, तो द सेल इज रिप्रेजेंटेड एज सेल रिप्रेजेंटेशन एनोड क्रोमियम, दैट मींस क्रोमियम इज कन्वर्टेड टू क्रोमियम ट्राइपॉजिटिव, साल्ट ब्रिज कैडमियम इज कैथोड, तो कैडमियम ट्राइपॉजिटिव इज कन्वर्टेड टू कैडमियम सॉलिड, ये है सेल रिप्रेजेंटेशन। हमें कैलकुलेट करना है ईएमएफ ऑफ द सेल, दैट मींस ई नॉट सेल, तो ई नॉट सेल इज इक्वल्स टू ई नॉट कैथोड, तो कैथोड इज कैडमियम इलेक्ट्रोड, कैडमियम ट्राइपॉजिटिव कैडमियम माइनस ई नॉट एनोड इज क्रोमियम इलेक्ट्रोड, तो क्रोमियम ट्राइपॉजिटिव क्रोमियम, तो कैडमियम इलेक्ट्रोड का वैल्यू गिवन है माइनस 0.40 वोल्ट माइनस, तो क्रोमियम इलेक्ट्रोड का वैल्यू गिवन माइनस 0.74 वोल्ट, ये तो माइनस माइनस प्लस हो गया, अभी तो प्लस 0.74 से माइनस करना है 0.40, दैट मींस 0.34 वोल्ट, ठीक है। नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट टॉपिक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, सो बी कॉन्सेंट्रेट इन द नेक्स्ट टॉपिक, एंड द नेक्स्ट टॉपिक इज नर्न्स्ट इक्वेशन फॉर कैलकुलेटिंग इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। So coming to the topic, Nernst equation, very important topic, Nernst equation, for electrode potential. Nernst equation for electrode potential. Electrode potential is represented as E. So, electrode potential of an electrode is said to be standard electrode potential if it is measured under standard condition, and you know the standard condition. The standard condition is the electrolyte concentration is 1 molar and temperature is maintained 298 Kelvin. However, if the electrode potential is measured when the concentration of the electrolyte is different from 1 molar or the temperature is not maintained 298 Kelvin, एक इलेक्ट्रोकेमिकल सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल स्टैंडर्ड तभी होता है व्हेन इट इज मेजर्ड अंडर स्टैंडर्ड कंडीशन, दैट मींस इलेक्ट्रोलाइट कॉन्सेंट्रेशन इज 1 मोलर एंड टेम्परेचर इज 298 केल्विन, बट इफ द इलेक्ट्रोलाइट कॉन्सेंट्रेशन इज डिफरेंट फ्रॉम 1 मोलर और द टेम्परेचर इज डिफरेंट फ्रॉम 298 केल्विन, देन द इलेक्ट्रोड पोटेंशियल इज ऑल्सो डिफरेंट, इन सच केसेस the electrode potential is measured by Nernst equation. Agar concentration 1 molar nahi hota hai, electrolyte concentration is not 1 molar, it is different from 1 molar, or if the temperature is not maintained 298 Kelvin, then electrode potential is measured by using Nernst equation. And Nernst gave a relationship between reduction potential of an electrode and concentration of ions in the electrode reaction as, generally the electrode reaction is so M is any metal,
M, N positive aqueous, जैसे जिंक 2 पॉजिटिव, तो कितना इलेक्ट्रॉन चाहिए, 2 इलेक्ट्रॉन चाहिए उसको सॉलिड जिंक होने के लिए। एल्यूमिनियम 3 पॉजिटिव, तो इफ इट एक्सेप्ट 3 इलेक्ट्रॉन देन इट बिकम्स एल्यूमिनियम सॉलिड, ठीक है। एसएन 4 पॉजिटिव, तो इट रिक्वायर्स 4 मोर इलेक्ट्रॉन्स टू बिकम सॉलिड। तो लाइक दिस हियर एम इज द मेटल इलेक्ट्रॉन, तो एम एन पॉजिटिव रिक्वायर्स एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन टू बिकम एम सॉलिड, ठीक है। देन द नेक्स्ट इक्वेशन इज नेक्स्ट इक्वेशन इज ई इक्वल्स टू ई नॉट माइनस आर टी बाय एन एफ एल एन लॉन कॉन्सेंट्रेशन ऑफ मेटल, दैट मीन्स सॉलिड मेटल, डिवाइडेड बाय कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एम एन पॉजिटिव मीन्स एक्वास आयन। सो दिस इज द नेक्स्ट इक्वेशन, तो हियर E represents electrode potential. Electrode potential under given condition. If कॉन्सेंट्रेशन इज डिफरेंट फ्रॉम 1 मोलर हो सकता है और टेम्परेचर इज डिफरेंट फ्रॉम 298 केल्विन हो सकता है, सो ई रिप्रेजेंट्स इलेक्ट्रोड पोटेंशियल अंडर गिवन कंडीशन। ई नॉट इज स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, ठीक है। व्हाट इज आर, आर इज मोलर गैस कॉन्स्टेंट, मोलर गैस कॉन्स्टेंट। टी रिप्रेजेंट्स टेम्परेचर, टेम्परेचर इन केल्विन, केल्विन टेम्परेचर। एन रिप्रेजेंट्स नंबर ऑफ मोल्स ऑफ इलेक्ट्रॉन एंड एफ रिप्रेजेंट्स फेराडे, 1 फेराडे। ठीक है, तो इफ द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन इज डिफरेंट फ्रॉम 1 मोलर और इफ द टेम्परेचर इज डिफरेंट फ्रॉम 298 केल्विन, देन इन सच केसेस इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैन बी कैलकुलेटेड बाय यूजिंग नेक्स्ट इक्वेशन। And Nernst gave a relationship between reduction potential of an electrode and concentration of ions in the electrode reaction. And in general, the reaction is Mn positive aqueous accepts n number of electrons to become metal solid. And for this equation, Nernst gave the equation for calculating the electrode potential. And the equation is E equals to E naught minus RT by NF ln M by MN positive. And here E represents electrode potential under given condition. E naught represents standard electrode potential. R is the molar gas constant. T is temperature in Kelvin. N represents number of moles of electron. And F is 1 farad. And you should also remember, for pure solid, for pure solid or pure liquid or pure gas, for pure solid or liquid or gas, or gas means 1 atmosphere pressure,
तो गैस कॉन्सेंट्रेशन इज मेजर्ड इन प्रेशर और लिक्विड के लिए कॉन्सेंट्रेशन. तो फॉर प्योर सॉलिड लिक्विड और गैस द मोलर कॉन्सेंट्रेशन या फिर जो थर्ड ब्रैकेट में लिखा दैट इज कॉन्सेंट्रेशन. द मोलर कॉन्सेंट्रेशन is taken as unity. Unity means one, that is concentration of M. Concentration of M, metal solid, for pure solid. So concentration of M kya hoga? One. It is taken as one. So for pure solid or pure liquid or gas, gas one is the one atmosphere pressure hoga, the molar concentration is taken as unity. So therefore, the Nernst equation, Nernst N capital letter mein likhna, the Nernst equation is written as, Nernst equation ko likh sakte ho, E equals to E naught minus ln को log में convert करने के लिए 2.303 से multiply करना पड़ता है. तो direct लिख देता हूँ 2.303 RT by NF. ln is converted to log by multiplying with 2.303 log of तो metal for solid pure solid के लिए तो 1 होता है 1 divided by concentration of N N positive. So this is the Nernst equation. Now if you put all the values, the putting, तुम्हें पता है R, R is molar gas constant. Molar gas constant का value है 8.314 joule per Kelvin per mole. Temperature, तो यहाँ पे inner cell standard temperature लिखोगे 298 Kelvin. F Faraday and 1 Faraday is equals to 96500 coulomb per mole. Coulomb per mole. ठीक है. N N is the number of electrons. Number of electrons N here. तो ये सब भेलू बिठाने से we get therefore E equals to E naught minus write all the values 2.303 into the value of R 8.314 joule per Kelvin per mole into temperature is 298 Kelvin divided by N into Faraday. Faraday is 96500 coulomb per mole into log of 1 by N, N positive. Check it. The cancellation Kelvin inverse Kelvin cancel, mole inverse cancel. So this is equals to E naught minus ये part calculate करने से value आता है 0.0591 divided by रह गया N 0.0591 divided by N जूल नीचे कोलम जूल पर कोलम. ठीक है ये बाद में लिखूंगा log of 1 by concentration of M M positive यूनिट रहेगा जूल और नीचे कोलम तो जूल पर कोलम. ठीक है. That means
जूल पर कूलम्ब इज वोल्ट, तो E इक्वल्स टू E नॉट माइनस, तो लास्ट लाइन यहां पे लिखता हूं, और लास्ट लाइन और E इक्वल्स टू E नॉट माइनस E इक्वल्स टू E नॉट माइनस 0.0591 डिवाइडेड बाय m, 0.0591 बाय m log of 1 बाय कंसंट्रेशन ऑफ m टू द पावर m पॉजिटिव वोल्ट. सो दिस इज द नॉन्स्ट इक्वेशन फॉर वन इलेक्ट्रोड. तो इफ द टेंपरेचर इज 298 केल्विन, the Nernst equation is E equals to E naught minus, याद रखना यहाँ पे minus E naught minus 0.0591 by n, where n is the number of electrons, log of 1 by n, n positive, n is the metal, n positive is the charge, the unit is volt. So this is Nernst equation. So by this equation you can calculate electrode potential if the concentration of the electrolyte solution is different from 1 mole. और standard condition में तो value given नहीं होगा, ठीक है? तो अभी इस equation को apply करके हम एक total cell में, ये तो एक electrode के लिए, एक one electrochemical cell contains two half cells, that means two electrodes. तो ये तो एक electrode का electrode potential निकालने का formula है. अभी एक कंप्लीट सेल में दो इलेक्ट्रोड रहता है, दोनों इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यू निकलने के बाद ही तुम टोटल सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट कर सकते हो. तो अभी टोटल एक सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैसे कैलकुलेट करेंगे व्हेन द इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन इज नॉट 1 मोलर और टेंपरेचर इज नॉट 298 केल्विन. ये देखते, तो ये एक इक्वेशन के द्वारा दिखाते से वन सेल, एक डेनियल सेल को ले लेते. अब एक डेनियल सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैसे कैलकुलेट करोगे, क्योंकि डेनियल सेल में इलेक्ट्रोलाइट कॉन्सेंट्रेशन इज नॉट 1 मोलर बट टेम्परेचर इज 298 केल्विन. अब एक क्वेश्चन देते हैं तुम्हें, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑल्सो. क्वेश्चन इज राइट डाउन द Nernst इक्वेशन for each of the half cells, each of the half cell, and then for the cell as a whole. In case of Daniel cell, in case of Daniel cell, say 2 mark equation to make some examples. Write down the Nernst equation for each of the half cell and then for the cell as a whole in case of Daniel cell. So Daniel cell ka to reaction yaad hai, last class mein dikhaya tha. Your answer will be, तो डेनियल सेल का रिएक्शन क्या था, तो डेनियल सेल में जिंक कॉपर सल्फेट रिएक्शन टेक्स प्लेस. तो इन केस ऑफ डेनियल सेल द सेल रिएक्शन इज cell reaction is zinc solid plus copper dipositive aqueous gives zinc dipositive aqueous plus copper solid.
So this is the Daniell cell reaction. So in this cell, zinc act as anode and copper act as cathode, and the zinc sulfate, copper sulfate solution, zinc dipositive aqueous, that means zinc sulfate solution, copper dipositive aqueous, that means copper sulfate solution, their concentration is not 1 molar. So concentration of zinc sulfate and copper sulfate is different from 1 molar, and zinc act as anode and copper act as cathode. So in this cell, zinc act as anode and copper act as cathode. Okay. So at anode, एनोड में रिएक्शन क्या होगा? एट एनोड, तो जिंक, एनोड में तो जिंक है, तो जिंक सॉलिड लूजेस टू इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन को लूज करने के बाद इट बिकम्स जिंक डाइपॉजिटिव एक्वास. तो जिंक सॉलिड से जो जिंक डाइपॉजिटिव एक्वास हुआ बाय लूजिंग टू इलेक्ट्रॉन, तो टू इलेक्ट्रॉन लूज करके जिंक डाइपॉजिटिव हो गया, दैट इज एट एनोड. तो देयरफॉर by applying Nernst equation. So Nernst equation pe apply karne se you can write E equals to E naught. So E electrode potential of the zinc electrode. So zinc electrode ko likhoge Zn dipositive Zn. So E equals to kya tha? E naught. E naught kiska hai? Zinc electrode ka. So zinc dipositive Zn. So E equals to E naught. माइनस 0.0591 बाय एन. तो यहां पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना है? 2. तो एन वैल्यू इज 2. लॉग ऑफ 1 बाय जेड एन डाइपॉजिटिव अकॉर्डिंग टू द previous equation, E equals to E naught minus 0.0591 by N, where N is the number of moles of electron. The number of electron is 2, log of 1 by M, N positive. So we have a M metal is zinc, so zinc dipositive. Okay, so here in this equation N value 2. This can be also written as E naught Zn dipositive Zn. अभी देखो log 1 by Zn dipositive, तो log A by B कैसे लिखते हैं? log A minus log B, तो log A, तो log 1, तो log 1 का वैल्यू 0, तो minus this वैल्यू into 0 हो गया 0, तो log 1 minus log Zn, तो minus log Zn, तो minus minus हो गया plus, तो 0.0591 by 2 log of Zn dipositive. ठीक है, तो ये हो गया नंबर 1 के लिए एनोड के. एनोड में एट कैथोड, एट कैथोड तो कॉपर एक्ट एज कैथोड, तो कॉपर में रिएक्शन क्या हुआ? कॉपर डाइपॉजिटिव एक्वास एक्सेप्ट टू इलेक्ट्रॉन्स, तो कॉपर डाइपॉजिटिव एक्वास एक्सेप्ट टू इलेक्ट्रॉन्स एंड बिकम्स कॉपर सॉलिड. तो इस इक्वेशन के लिए कैथोड में नर्नस्ट इक्वेशन क्या होगा? देयरफॉर E, तो E कॉपर इलेक्ट्रोड, कॉपर डाइपॉजिटिव कॉपर, E इक्वल्स टू E नॉट, तो E नॉट ऑफ कॉपर इलेक्ट्रोड माइनस 0.0591
divided by n. So here again n is 2 log of 1 by copper dipositive. So here also n is equals to 2. So this can be written as E naught copper dipositive copper plus 0.0591 by 2 log of copper dipositive. ठीक है, so this is equation number 2. तो हमें एनोड में मिल गया इलेक्ट्रोड रिएक्शन, कैथोड में मिल गया इलेक्ट्रोड रिएक्शन. So this 1 and 2 number, these are the last equation for each of the half cells. So half cell, one is zinc electrode. So oxidation occurs at the zinc electrode. So this is oxidation half cell. Reduction occurs at the copper electrode because copper accepts electron. So this is the reduction half cell. Oxidation half cell, reduction half cell. So dono half cell ka last equation hoga. So write down the last equation for each of the half cell. First part ho gaya. And then for the cell as a whole, abhi complete cell ke liye. We know E cell is equals to E cathode माइनस ई एनोड. हमें यह पता है ई सेल टोटल सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल इज इक्वल्स टू ई कैथोड माइनस ई एनोड. ई कैथोड, तो यहां पे कैथोड कौन सा है? कॉपर. कॉपर एक्ट एज कैथोड माइनस एनोड जिंक जेड एन डाइपोजिटिव जेड एन. अभी देखो E copper dipositive copper मतलब electrode potential of copper electrode, इसका value हमें पता है this one, तो ये value को यहाँ पे मिटाएंगे. minus zinc electrode का electrode potential का value number one का जो ये part है, this is also known, इसको भी यहाँ पे मिटाएंगे. so I'm writing here, तो ये वाला part यहाँ पे लिखता हूँ. तो E cell is equals to, तो E cell is equals to, अभी copper electrode का value, तो copper electrode का value है E naught copper dipositive copper plus 0.0591 by 2 log of copper dipositive, तो ये value लिख दिया. minus अभी जिंक इलेक्ट्रोड का वैल्यू, तो जिंक इलेक्ट्रोड का वैल्यू है E नॉट जिंक डाइपोजिटिव जिंक प्लस, तो प्लस माइनस में हो गया फिर से माइनस 0.0591 बाई 2 लॉग ऑफ जिंक डाइपोजिटिव ठीक है. सो दिस इज इक्वल्स टू ई नॉट कॉपर डाइपोजिटिव कॉपर माइनस ई नॉट जिंक डाइपोजिटिव जिंक, दिस पार्ट और दिस पार्ट एक साथ कर दिया प्लस, ये दोनों रह गया, ये दोनों में से 0.0591 बाई 2 कॉमन, 0.0591 by 2 common, तो रह गया log of copper dipositive और ये minus log of zinc dipositive. अभी देखो copper electrode is cathode, zinc electrode is anode. So E naught cathode minus E naught anode is, you can write E naught cell.
E cell equals to E naught cell plus 0.0591 divided by 2 log A minus log B equals log of A by B, the copper dipositive divided by zinc dipositive. Okay. But the last equation, original last equation, original last equation is E equals to E naught minus. So you have a minus kar dete. So this is equals to E naught cell minus 0.0591 by 2 log of. So you have a minus karne se kya hoga? Ye part zinc aa jayega upar, zinc dipositive divided by copper dipositive. So this is your announced equation as a whole. So, as a whole, ideal cell ka announced equation is E cell equals to E naught cell minus 0.0591 by 2 log of zinc dipositive by copper dipositive. बस कंप्लीट हो गया. तो इस इक्वेशन से तुम्हें याद रखना है नास्ट इक्वेशन फॉर एन इलेक्ट्रोकेमिकल सेल कैसे लिखते हैं. ई सेल इक्वल्स टू ई नॉट सेल माइनस अगर टेम्परेचर 298 केल्विन है देन ओनली 0.0591 बाई 2 और टेम्परेचर अगर 298 केल्विन नहीं है तो तुमको यहां पे लिखना है 2.303 RT divided by NF, where N is the number of electrons, NF log of anode by cathode. Otherwise, normally E cell equals to E naught cell minus 0.0591 by 2 log of anode by cathode. Zinc acts as anode. So, anode upar hoga, cathode niche, copper dipositive. Abhi ek cell reaction dete, us cell reaction se tum Nernst equation likh ke likhao. तो कैसे लिखोगे दिखाता हूं. इक्वेशन राइट द नास्ट इक्वेशन राइट द नास्ट इक्वेशन टू कैलकुलेट EMF of the cell at 298 Kelvin. So write the Nernst equation to calculate EMF of the cell at 298 Kelvin. So magnesium solid plus copper dipositive aqueous, arrow magnesium dipositive aqueous plus copper solid. So equation one more write the Nernst equation. So your answer the cell is represented as cell representation magnesium solid is converted to magnesium dipositive aqueous. Salt bridge copper dipositive aqueous is converted to copper solid. So you have a cell representation kyun likha. Cell representation se tumne dikha diya magnesium is anode and copper act as cathode. First part is anode, second part is cathode. The Nernst equation. The Nernst equation at 298 Kelvin is. The Nernst equation kya hoga? E cell. Because it is a complete electrochemical cell. Anode and cathode is there.
तो E cell is equals to E naught cell minus, अभी 298 केल्विन है तो 298 केल्विन होने से तुम लिख सकते हो 0.0591 डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। यहाँ पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना है, मैग्नीशियम लूजेस 2 इलेक्ट्रॉन्स, कॉपर एक्सेप्ट 2 इलेक्ट्रॉन, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इज 2, लॉग ऑफ एनोड बाय कैथोड, तो एनोड कौन सा है, मैग्नीशियम इलेक्ट्रॉन इज एनोड, तो आयोनिक फॉर्म में आ जाएगा मैग्नीशियम डाइपॉजिटिव डिवाइडेड बाय कैथोड इज कॉपर, कॉपर डाइपॉजिटिव, तो ये हो गया तुम्हारा नॉनस्टिक इक्वेशन कंप्लीट। तो इस इक्वेशन में मैग्नीशियम 2 इलेक्ट्रॉन लॉस किया, कॉपर ने 2 इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किया, इसलिए डायरेक्टली ऐसा हो गया, एंड टेम्परेचर इज ऑल्सो गिवेन 298 केल्विन, सो यू कैन डायरेक्टली राइट 0.0591/2, बट इफ टेम्परेचर इज नॉट मेंशन देन तुम्हें 2.303 आरटी बाई एन एफ वो वाला फॉर्मूला यूज करना है। दिखा दो अनदर इक्वेशन, राइट द नास्ट इक्वेशन राइट द नास्ट इक्वेशन टू कैलकुलेट सेल पोटेंशियल राइट द नास्ट इक्वेशन टू कैलकुलेट सेल पोटेंशियल ऑफ मैग्नीशियम सॉलिड Mg डाइपोजिटिव एक्वास सॉल्ब्रिज Ag पॉजिटिव एक्वास Ag सॉलिड। अभी देखो सेल रिएक्शन इज नॉट गिवन, सेल रिप्रेजेंटेशन इज गिवन, सेल रिप्रेजेंटेशन से डायरेक्टली पता चलता है मैग्नीशियम इज एनोड एंड सिल्वर इज कैथोड। अब यहाँ पे टेम्परेचर मेंशन नहीं है, तो इन सच केसेस तुम्हें पहले इक्वेशन लिख लो, पहले आंसर द सेल रिएक्शन इज तो सेल रिएक्शन क्या होगा, तो मैग्नीशियम तो एनोड, तो मैग्नीशियम Mg सॉलिड प्लस सिल्वर इज ट्वाइस Ag पॉजिटिव एक्वास, सिल्वर कैथोड यहां पे, तो मैग्नीशियम लूजेस 2 इलेक्ट्रॉन, तो सिल्वर को भी 2 इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करना है, इसलिए 2 से मल्टीप्लाई हुआ, एरो Mg डाइपॉजिटिव एक्वास प्लस ट्वाइस Ag सॉलिड। यहां पे 2 दिखा देता हूं कैसे हुआ, तो मैग्नीशियम एनोड, तो मैग्नीशियम एनोड इसलिए मैग्नीशियम सी माइनस 2 इलेक्ट्रॉन लूजेस 2 इलेक्ट्रॉन एंड बिकम्स मैग्नीशियम डाइपॉजिटिव, ठीक है, मैग्नीशियम ने 2 इलेक्ट्रॉन छोड़ दिया, सो इट बिकम्स मैग्नीशियम डाइपॉजिटिव, मैग्नीशियम से मैग्नीशियम डाइपॉजिटिव, Ag पॉजिटिव से Ag हुआ, तो Ag पॉजिटिव सिल्वर पॉजिटिव, तभी सिल्वर अगर एक ही इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा देन इट बिकम सिल्वर सॉलिड, ठीक है ना, बट नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन लॉस्ट बाय मैग्नीशियम एनोड इज लॉस्ट 2 इलेक्ट्रॉन्स, तो फॉर बैलेंसिंग द इलेक्ट्रॉन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन यू हैव टू मल्टीप्लाई दिस इक्वेशन बाय 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, अगर 2 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो जब ऐड करोगे तो मैग्नीशियम प्लस 2 से मल्टीप्लाई हुआ ट्वाइस Ag पॉजिटिव, 2 से मल्टीप्लाई होने से ट्वाइस इलेक्ट्रॉन माइनस 2 इलेक्ट्रॉन प्लस 2 इलेक्ट्रॉन कैंसिल, ये लो मैग्नीशियम डाइपॉजिटिव प्लस 2 इंटू Ag ट्वाइस Ag सॉरी, ये वाला इक्वेशन मैग्नीशियम ट्वाइस Ag पॉजिटिव मैग्नीशियम डाइपॉजिटिव ट्वाइस Ag सॉरी, तो एट एनो मैग्नीशियम लूजेस 2 इलेक्ट्रॉन, एट कैथोड सिल्वर एक्सेप्ट ओनली 1 इलेक्ट्रॉन,
So for balancing electron, it is multiplied by 2. Okay, so this is the cell reaction. I mean, Nernst equation. The Nernst equation is written as, तो नास्ट इक्वेशन कैसे लिखोगे, ई सेल कंप्लीट सेल के लिए ई सेल इक्वल्स टू ई नॉट सेल माइनस, अभी तो टेम्परेचर इज नॉट मेंशन्ड, तो तुम्हें लिखना है 2.303 आर टी, टेम्परेचर इज नॉट मेंशन्ड इसलिए आर टी डिवाइडेड बाय एम, एम इज नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना है 2 इलेक्ट्रॉन, तो 2f, तो r का वैल्यू हमें पता है, f इज आल्सो नोन बट t इज नॉट नोन, इसलिए स्पेस फॉर्म में लिखा 2.303 rt by twice f log of anode by cathode, anode क्या है यहाँ पे, मैग्नीशियम, तो मैग्नीशियम इज एनोड, तो mg, mg होगा तो प्योर सॉलिड तो 1 होता है, प्योर सॉलिड नहीं आयन एक्वास, तो mg डाइपॉजिटिव डिवाइडेड बाय Ag पॉजिटिव, ट्वाइस Ag नहीं होगा, Ag पॉजिटिव, अभी देखो Ag पॉजिटिव को मल्टीप्लाई किया 2 से, इसलिए Ag पॉजिटिव स्क्वायर हो जाएगा, याद रखना है Ag पॉजिटिव स्क्वायर नॉट ट्वाइस Ag, Ag पॉजिटिव स्क्वायर बिकॉज Ag पॉजिटिव इज मल्टीप्लाइड बाय 2, अगर 3 से मल्टीप्लाई करोगे तो Ag पॉजिटिव क्यूब हो जाएगा, 4 से मल्टीप्लाई करने से Ag पॉजिटिव टू द पावर 4, याद रहेगा यहाँ पे दोनों ही 2-2 था इसलिए कुछ नहीं लिखा, सेम था, बट सिंस Ag पॉजिटिव इज मल्टीप्लाइड बाय 2 सो इट इज हियर Ag पॉजिटिव स्क्वायर, तो ये हो गया Nernst इक्वेशन फॉर दिस सेल रिप्रेजेंटेशन, इस सेल के लिए Nernst इक्वेशन इज ई सेल इक्वल्स टू ई नॉट सेल माइनस 2.303 आर टी बाई ट्वाइस एफ, हियर एन इज 2, लॉग ऑफ एम जी डाई पॉजिटिव बाई एच जी पॉजिटिव स्क्वायर, यू कैन राइट हियर एन इज इक्वल टू 2, एन मीन्स नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इज 2, समझ में आया, और एक देता हूं क्वेश्चन, राइट द Nernst equation to calculate EMF of the given cell. Write the Nernst equation to calculate EMF of the given cell. अभी given cell क्या है? Chromium tripositive. Salt rich, cadmium dipositive, cadmium. Say one more question. तो first part is anode, second part is cathode. फॉर द बिगिनर्स तो ऐसे स्टार्ट कर सकते हो, फर्स्ट पार्ट तो एनोड है, तो एट एनोड, तो एनोड में क्या हुआ, क्रोमियम इट इज सॉलिड पार्ट, तो क्रोमियम इज कन्वर्टेड टू क्रोमियम ट्राइपॉजिटिव, इट इज एक्वास, तो क्रोमियम से क्रोमियम ट्राइपॉजिटिव होने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन लॉस करना पड़ता है, 3 इलेक्ट्रॉन, माइनस 3 इलेक्ट्रॉन, तो बाई लूजिंग 3 इलेक्ट्रॉन क्रोमियम बिकम्स क्रोमियम ट्राइपॉजिटिव एट कैथोड, सेकेंड पार्ट इज कैथोड, तो एट कैथोड कैडमियम डाइपॉजिटिव, तो कैडमियम डाइपॉजिटिव इज एक्वास, यहां से बहुत कैडमियम सॉलिड, तो कैडमियम डाइपॉजिटिव से कैडमियम सॉलिड होने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करना पड़ा, 2 इलेक्ट्रॉन, ठीक है,
अभी देखो यहाँ पे 3 इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे 2 इलेक्ट्रॉन, बट नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इक्वल होना पड़ेगा। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इक्वल करने के लिए ये जो इक्वेशन है इट इज मल्टीप्लाइड बाई 2 एंड इट इज मल्टीप्लाइड बाई 3। तो 2 × 3 = 6 इलेक्ट्रॉन, 3 × 2 = 6 इलेक्ट्रॉन हो गया। द सेल रिएक्शन इज, तो सेल रिप्रेजेंटेशन की बने, तो सेल रिएक्शन क्या होगा, तो क्रोमियम इज मल्टीप्लाइड बाई 2, तो ट्वाइस क्रोमियम प्लस कैडमियम इज मल्टीप्लाइड बाई 3 कैडमियम डाइपॉजिटिव, तो ट्वाइस क्रोमियम प्लस 3 कैडमियम डाइपॉजिटिव, 2 × 3 = 6 इलेक्ट्रॉन, 2 × 3 = 6 इलेक्ट्रॉन कैंसिल, एरो 2 × क्रोमियम, तो ट्वाइस क्रोमियम ट्राई पॉजिटिव एक्वास प्लस 3 × कैडमियम, सो दिस इज द सेल रिएक्शन। देयरफॉर द नॉन्स्ट इक्वेशन is written as or given as, I mean, non-stick equation kaise likhoge, E cell equals to E not cell, E cell equals to E not cell, abhi to temperature to given nahi hai, to kaun sa form likhoge, minus 2.303 RT divided by NF, N to number of electron, to number of electron kitna hai, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इज 6, दोनों इक्वेशन में 6 इलेक्ट्रॉन 2 और 3 से मल्टीप्लाई करने के बाद, तो इक्वल इलेक्ट्रॉन होना पड़ेगा, तो 6F, तो यहां पे गलती हो जाता है, तो 6F log of एनोड बाई कैथोड, तो यहां पे एनोड कौन है, क्रोमियम इलेक्ट्रोड, तो क्रोमियम ट्राई पॉजिटिव, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ क्रोमियम ट्राई पॉजिटिव खत्म नहीं हुआ, और कैथोड कौन है, कैडमियम डाई पॉजिटिव खत्म हो गया नहीं हुआ, क्रोमियम ट्राई पॉजिटिव इज मल्टीप्लाइड बाई 2, तो क्रोमियम ट्राई पॉजिटिव का स्क्वायर आ जाए, एंड कैडमियम डाई पॉजिटिव इज मल्टीप्लाइड बाई 3, यहां पे पावर में 3 आ जाएगा, तो हियर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एन इज 6, 6 है, समझ में आया, तो ये हो गया नॉन स्टिक इक्वेशन। तो कुछ प्रैक्टिस करने के बाद ये सब लिखना ही नहीं पड़ेगा, खुद कर सकते हो, अभी तो बिगिनिंग है इसलिए मैंने एनोड कैथोड रिएक्शन लिखा है, उसके बाद सेल रिएक्शन लिखा, अदरवाइज यू कैन राइट डायरेक्टली द सेल रिएक्शन, तो ये प्रैक्टिस चाहिए, तो प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तो आज इतना ही रहने दो, नेक्स्ट क्लास में नॉन्स्ट इक्वेशन के ऊपर जो क्वेश्चन मैथमेटिकल क्वेश्चन आता है कैसे सेल पोटेंशियल और ईएमएफ कैलकुलेट करोगे वो सब दिखाऊंगा, मैथमेटिकल पार्ट वेरी इंपॉर्टेंट, वो एग्जाम में आता ही आता है, तो यहाँ तक तुम प्रैक्टिस करो, दिस इज बिगिनिंग ऑफ नॉन्स्ट इक्वेशन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर, इस चैप्टर से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक इज नॉन्स्ट इक्वेशन, तो यहाँ तक प्रैक्टिस कर लो, तो नेक्स्ट क्लास में दिखाऊंगा न्यूमेरिकल्स ऑन नॉन्स्ट इक्वेशन, ठीक है, thank you.